गाड़ी के वाइजर पे बर्फ जम रही है। अरे बाप रे। काजा पहुंचने के बाद जब सुबह आँख खुली तो सामने का मंजर देख के सारी थकान ही गायब हो गई। पूरा स्पीति बादलों की चादर में लिपटा हुआ था, जैसे मानो सपने और सच के बीच ही खड़ा हूं मैं। उसी पल समझ आ गया था कि यार हवा में ये जो ठंडक है वो सिर्फ एक बात कह रही है कि आज पक्का स्नोफॉल होने वाली है। तो ऐसे मौसम में होटल में बंद रहना ठीक था। पहले तो सोचा कि रुक जाता हूँ, पर यार फिर लगा क्या पता यही वो पल हो जहाँ कहानी बदल जाए। तो बाहर जाने की एक कोशिश तो बनती है। तो भाई काजा में मौसम बहुत ख़राब है, सुबह के 6:30 हो रहे हैं और देखो स्नोफॉल। मैं उठा हूँ बाहर देख रहा हूँ और स्नोफॉल है, ये देखो। तो गाइज ये रास्ता आ रहा है टाबू से और मैं इस समय खड़ा हूँ काजा के एंट्रेंस पे। इतनी खतरनाक स्नोफॉल यहाँ पे, रात से स्नोफॉल हो रही है और पूरा काजा देखो विजिबिलिटी ज़ीरो हो गई है। तो गाइज को यहाँ मैं रुका हूँ, ग्रीस मोटो क्लब। पूरी वैली ढक गई है, इतना ख़राब मौसम हो गया है। स्नोफॉल तो मैं एंजॉय कर रहा हूँ बट देन यार आज मेरे को लग नहीं रहा मैं कुछ भी कवर कर पाऊँगा, विजिबिलिटी है ही नहीं, पूरी ख़त्म है। यहाँ अपनी बाइक खड़ी है, ये देखो ये भी नहा रही है पूरा स्नो से। हे गाइस, तो गर्मा गर्म ब्रेकफास्ट आ गया, चाय दूध वाली। सुबह अपन ने जिंजर लेमन वाली पी थी जो यहाँ की स्पेशलिटी है, और आलू के पराठे अचार। तो यार अपडेट ये है कि अभी 10 बज रहा है और स्नोफॉल कंटिन्यूस हुए जा रही है। एंड प्रिडिक्शन है कि ऐसी स्नोफॉल कंटिन्यूस 3 दिन होगी, वेडनेसडे तक। आज मंडे है, तो भाई आई डोंट नो कि मैं कितना घूम पाऊंगा या कितना घुमा पाऊंगा। बाहर में गया था बाइक अंदर लेके आने, तो बहुत चिली हो रहा है सब कुछ। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली पूरी विजिबिलिटी खत्म है। मतलब मैं अगर मेन रोड पे भी खड़ा हो रहा हूँ ना तो मुझे अपने राइट साइड का टेरेन भी नहीं दिख रहा, इतना ज़्यादा फॉगी वेदर है। तो अगर मैं इस समय निकल भी जाता हूँ तो कब कुछ दिखेगा ही नहीं, मतलब कुछ मतलब नहीं है। इट विल बी जस्ट रोड्स एंड स्नोफॉल। तो देखते हैं, थोड़ी देर और मैं वेट करूँगा। अभी 10 ही बजे हैं, तो 11-12 बजे तक मैं देखता हूँ। एक राउंड बाइक लेके तो मैं ज़रूर निकलूँगा एंड थोड़ा सा जायज़ा लेके आएंगे कि भाई क्या सीन है, कितना मैं घूम पाऊंगा। तो गाइस अपन पूरे टशन में रेडी हैं, बाहर अभी भी स्नोफॉल हो रही है और अपन जा रहे हैं थोड़ा एक्सट्रीम एडवेंचर करने। देखो कैलकुलेटेड रिस्क लूँगा, अगर ब्लैक आइस मिली तो वहीं से लौट आऊँगा, बट मेरा प्लान है चलो एक बार लांगजा वाले रास्ते चलते हैं, देखते हैं। क्योंकि यहाँ से ना टैक्सी वगैरह जा रही है, मैंने देखा मेन रोड से। तो लेट्स सी, अगर जाने मिला या जा पाए तो चले जाएंगे, नहीं मिला तो उतना एक्सट्रीम हीरो नहीं बनेंगे, क्योंकि यार ब्लैक आइस वगैरह में ना अकेले नहीं निकलती हैं गाड़ियाँ। बाइक को ना मैंने थोड़ी शेड में लगा दी थी और अभी इसकी चेन लूप भी कर दी, क्योंकि चेन लूप ज़रूरी था। बट चलो सिर्फ टॉप बॉक्स लेके चलेंगे और कराते हैं आपको थोड़ा एक्सट्रीम एडवेंचर। ओके गाइस, वी आर ऑन द रोड। स्नोफॉल थोड़ी कम हुई है, काजा की तरफ हम जा रहे हैं। सबसे पहले एक पानी की बोतल खरीदेंगे, वो नहीं है अपने पास।
और फिर चलेंगे। हाँ, होपफुली ब्लैक आइस वगैरह ना मिले, बाकी तो सब सही है। तो भाई भयंकर भयंकर एडवेंचर होने वाला है आज, वीडियो में बने रहना। गाइस ये वाले पॉइंट पे आ गए हम लोग। आई लव स्पीति। बाकी दिक्कत क्या हो रही है कि वाइज़र मेरा ना बंद करते ही पूरा वो हो जा रहा है। उसके अलावा मुझे कोई दिक्कत नहीं है, बट यार वाइज़र बंद करते ही ना पूरा फॉगिंग हो जा रहा है। और स्नोफॉल देखो बहुत ही हैवी हो रही है। तो चलो 16 किलोमीटर है लांगजा, कोशिश करते हैं आज लांगजा चलने की। बहुत बुरी हालत है भाई। और मेरे को ना एक डर और लग रहा है, अगर मैं वाइज़र खोल के चल रहा हूँ यार तो माइक लगा हुआ है अपना नया, वो ना निपट जाए। देखते हैं, चलो थोड़ा रिस्क तो लेना ही पड़ेगा यार अगर घूमना है तो इस मौसम में। वैसे तो ये मौसम बिल्कुल नहीं है, देखो सच बताऊँ आप देखो यहाँ पे कुछ विजिबिलिटी नहीं है, मतलब पूरी वैली छुपी हुई है, तो बिल्कुल ही बेकार है, मतलब घूमने का मतलब ही नहीं है। भाई ये वो पॉइंट है, यहाँ से जाएंगे लांगजा और सीधा जाएगा की मोनेस्ट्री वगैरह, सब छुपा हुआ है। आज तो कोई वैली ही नहीं दिख रही, इतनी सुंदर ये वैली है, बट देन अपने को कुछ नहीं दिख रहा आज। चलो लेते हैं बजरंग बली का नाम। जय बजरंग बली, रक्षा करना, जय श्री राम। अरे बाप रे, भाई मैं कैसे चला रहा हूँ मैं ही जानता हूँ। जो विंड स्क्रीन है, जो वाइज़र है मेरा, बहुत थोड़ा सा इतना सा खोला है ताकि फॉग ना जमे और मेरे आँखों पे एटलीस्ट ना लगे ये आइस जो आ रही है। बाकी थोड़ी बहुत तो आई जा रही है और वाइज़र भी गंदा हो ही जा रहा है। तो इसमें अपने ग्लव्स में ये लगाए ना, देखो वाइज़र वाइपर, भाई फ्रीज़ हो रहा है आगे
पूरा चलते चलना है, एटलीस्ट लांगजा तक चलते हैं, कोशिश करते हैं, उसके बाद देखा जाएगा। क्योंकि यार बहुत स्नोफॉल है, ऐसे में क्या ही रुक के मैं क्या फ़ोटो लूँगा, क्या वीडियो लूँगा, और क्या खुद ही घूमूँगा। एंड प्लस मुझे खुद अभी से फील हो रहा है दैट इट्स नॉट सेफ़। बट चलो चल के देखते हैं, जहाँ भी लगा भाई थोड़ा भी रिस्क है ना, वहाँ भाग लेंगे वहाँ से वापस। और एक चीज़ और है कि भाई जो विंडस्क्रीन का पानी है वो पूरा जम जा रहा है। आप सोचो कितनी ठंड है ऊपर। कम ऑन भाई, भाई ऊपर पूरी बर्फ़ जमी हुई है और मेरा वाइज़र पे ना जो बूंदें हैं वो जम गई हैं पूरी। तो भाई एक्सट्रीम कंडीशंस है, अनफॉर्चुनेटली नहीं चला सकते इसमें। मैं अपने तरफ से तो पूरा किटअप होके आया हूँ, बट कोई विजिबिलिटी नहीं है हेलमेट पे। और देख रहे हो आप कैसा स्टॉर्म आया हुआ है, और आगे रोड पे ना बर्फ़ हल्की हल्की है, तो मैंने रिस्क नहीं लिया भाई। तो आज के लिए तो लांगजा नहीं जा पाएंगे, अब कल वेट करते हैं, आज दिन भर होटल में वेट करते हैं। अगर कल अपन आ पाए तो आपको दिखा देंगे। बाप रे बाप भाई, एक्सट्रीम। देखो सामने मेरे इस पे देखो आप, वाइज़र पे गाड़ी के वाइज़र पे बर्फ़ जम रही है। अरे बाप रे, वो पता नहीं मैं इसको एंजॉय क्यों कर रहा हूँ। बहुत तेज़ बर्फ़ जम रही है भाई, ऐसी आइसिंग मैंने पहले कभी नहीं देखी। इतनी तो 12 अच्छा मिली थी। खैर वो रिसीडिंग विंटर था ना, ये स्टार्ट है विंटर का। ओ भाई साहब, स्टॉर्म आ गया भाई।
भाई टू एक्सट्रीम, इतना एक्सट्रीम नहीं चला है। ये देखो हालत आप, ये देखो ऐसी आइसिंग हो रही है ऊपर, और यही सेम आइसिंग आपको दिखाता हूँ मेरे हेलमेट के वाइज़र पे। ये देखो ज़ीरो विजिबिलिटी। ओ भाई साहब क्रेज़ी। वाओ। तो आज मैंने सीखा कि नेचर के सामने जिद नहीं, समझ काम आती है। देखो लांगजा तो नहीं पहुंच पाया, पर बिना चोट खाए, बिना बाइक फिसले हुए नीचे तक वापस सही सलामत लौट आया। ये भी तो एक जीत ही थी। और अक्टूबर के महीने में सीजन की पहली स्नोफॉल के दर्शन हो जाएंगे, ये भी कभी नहीं सोचा था। गाइस मैं उतर के आ गया हूँ काज़ा की तरफ, कुछ शॉट्स ले लिए वही और क्या ही करता। तो मैंने अभी लोकल ड्राइवर से बात की, तो वो बोल रहे हैं कि नहीं भैया लांगजा कॉमिक हिक के मत जाइए, बिल्कुल भी मत जाइए, आपने ठीक किया लौट गए, क्योंकि आगे आपको एक दो मोड़ है जहाँ पे पूरी ब्लैक आइस जमी हुई है, वहाँ पे बहुत गंदी बाइक स्किड होगी। तो अच्छा ही किया, मतलब जहाँ से मैं लौटा हूँ बस उसके 2-4 मोड़ आगे ही आई थिंक पूरी ब्लैक आइसिंग है, क्योंकि रात से बर्फ़बारी हो रही है ना, और ऊपर तो टेम्परेचर नेगेटिव में ही है, तो ब्लैक आइस तो होगी। यही मुझे होम स्टे वाले भैया ने भी बोला था कि भैया अभी तो ऐसी कुछ न्यूज़ आई नहीं है, बट यहाँ पे अभी कोई बाइकर दिख नहीं रहा है। भाई काज़ा की बहुत बुरी हालत हो गई है रास्ते आप विश्वास कर सकते हो कि कल तक ये पूरा सूखा था। तो गाइज़ मुझे ना थोड़ी अपडेट्स मिली हैं लोकल से, तो चलो मैं पहुंचता हूं अपने होम स्टे और आपको बताता हूं। नेविगेट टू ग्रीस मोटो क्लब। तो गाइस अपन आ गए हैं ग्रीस मोटो क्लब, जो कि है अपना स्टे। चलो आपसे कुछ बातें करनी है। ये रॉ वीडियो का एक्सपीरियंस आपको कैसा लगा कमेंट्स में लिखना मत भूलना। पर भाई रुको, असली पिक्चर अभी बाकी है। इम्पॉसिबल भाई, देखो शू कवर तक लगाए थे अपन ने, आज कुछ भी नहीं भीगा मैं, मतलब पूरा सूखा हुआ हूँ। इवन दीज ग्लव्स वाटर प्रूफ बोल के ना अच्छे ग्लव्स हैं, मतलब इतनी माइल्ड स्नोफॉल और रेन में दीज आर वर्किंग गुड। सिर्फ देखो ऊपर से मॉइस्ट है बट अंदर से पूरे सूखे हैं। चलो मेहनत बेकार तो नहीं हुई, थोड़ा तो अपन घूम आए, अंदाज़ा ले आए।